बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे और घर पर रहकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों, चलते हैं हम आज आपकी कक्षा आपके घर में। ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? इसका नाम क्या है? बिल्ली। बिल्कुल सही, इसका नाम है बिल्ली। आप सबने देखी होगी, अंग्रेजी में कहते हैं कैट। इसका नाम क्या है? कैट। बट आपको पता है इसकी आवाज कैसी होती है? आवाज मतलब साउंड। जो भी किसी की आवाज निकलती है उसको कहते हैं उसकी साउंड। ओके, तो साउंड, तो इसकी साउंड क्या होती है? म्यू, यानी कि म्याऊ। ओके, तो इसके बारे में दो चीजें होंगी। एक, इसका नाम क्या है? कैट, और इसकी साउंड क्या है? म्यू। दूसरा क्या दिख रहा है आपको? बिल्कुल सही, घड़ी। इसका नाम है घड़ी। लेकिन इसकी साउंड क्या होती है? इसकी आवाज कैसी होती है? हाँ, टिक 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 टिक। बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं। अब ये क्या है? हाँ, ए। बिल्कुल सही, ये है ए। इसका नाम है ए, इसका नेम है ए। इस लेटर का नेम ए है। इसकी साउंड क्या है, यानी कि इसकी आवाज? अब आप सोचोगे अरे इसकी भी आवाज होती है। हाँ भाई, इसकी भी आवाज होती है। तो इसकी साउंड होती है ए। क्या साउंड होती है? ए। इसकी साउंड ए नहीं होती है। इसका नेम है ए, बट साउंड क्या है? ए। ए। ओके, तो इसी तरह से हमारी ए से जेड तक हर एक लेटर की साउंड होती है। वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो इसके लिए हम सबसे पहले अल्फाबेट लिख लेते हैं, ए से जेड तक। तो ये है ए, बी, सी, डी, ई, एफ। तो अभी हम कितना लिख लेते हैं? ये है, हमने बताया अभी, ये है, इसका नाम है ए और इसकी साउंड है ए। तो इसकी साउंड क्या है? ए। जो हम ऐसे एड़ी कहते हैं, ऐसे एड़ी, ए ए ए, तो इसको हम बोलते हैं ए। इसका नेम क्या है? बी, बट इसकी साउंड क्या है? ब। बी। बी इसका नेम है, लेकिन इसकी साउंड क्या है? ब। ब ब ब बैट, है ना? फिर ये क्या है? इसका नेम क्या है? सी, बट इसकी साउंड क्या है? क। ख, ख। ये क्या है? डी। इसका नेम है डी, लेकिन इसकी साउंड क्या है? ड। ओके, ड। ये क्या है? ई। व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लेटर? ई, बट इसकी साउंड क्या है? ए। देखिए, इसकी साउंड क्या है? ए। ए। ओके, ए, एप्पल, एप्पल। ओके, ए, एप्पल। इसकी साउंड क्या है? ए। एलिफेंट, एग। ओके, अब यहाँ पे आते हैं। इसका नेम क्या है? एफ, बट व्हाट इज द साउंड ऑफ एफ? फ। फ, फ, फिश, फैन, फूल। ओके, फ। आगे बढ़ते हैं। जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन। इसका नेम क्या है? जी, बट साउंड क्या है? ग। गॉट, गन। ओके, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लेटर? एच। क्या नाम है? एच, लेकिन इसकी आवाज क्या है? इसकी साउंड क्या है? ह। ह, यानी कि हैट। ओके, ह, होम, ह, हाउस। ओके,
बोलते हो ना, ई, वो इसकी आवाज है। ये क्या है? जे। इसका नाम क्या है? जे, बट द साउंड इज ज, ज, ज। इसका नेम क्या है? के। क्या नाम है? के, लेकिन साउंड क्या है? क। ये देखिए, सी, इसके साउंड में ये देखिए हिंदी आती, क, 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 क। ये क, काइट। ये कैट, कैट, काइट। ओके, किंग, का। ये इसका नेम क्या है? एल। क्या नाम है? एल, और इसकी साउंड क्या है? ल, ल। What is the name of this letter? M, M, लेकिन इसकी आवाज क्या है? यानी कि साउंड म, म। मंकी, म, मंकी, म, मून। आगे बढ़ते हैं। What is this? इस लेटर का नेम क्या है? N, N, लेकिन इसकी साउंड क्या है? न। नोज, न, नोज, न, नून। अब आगे बढ़ते हैं। O, P, Q, R, S, T, U, V, W। अब इसका नाम क्या होता है बच्चों? O, और इसकी साउंड भी होती है O। तो इसकी आवाज भी O है, और सॉरी, इसका नेम भी O है और इसकी साउंड भी O है। इसका नेम क्या है? P। क्या नेम है इसका? P, और इसकी साउंड क्या है? प। ओके, प से पैरेट, पिग, प, प, पिग, प, प, पैरेट, प। पुअर, पैट। ओके, अब ये क्या है? Q। तो इसकी साउंड क्या होती है? क्व, क्व, आधा का और वा, क्व, क्व। Q, U डबल E N, क्वीन, तो क्व। क्वेल, क्वीन, क्वेश्चन, इस तरह से पढ़ेंगे। ये क्या है? इसका नेम क्या है? R। क्या नाम है? R, बट द साउंड इज र, र। रैट, रूम, र, रूम, र, रैट, र, रिंग। ओके, ये क्या है? S। इसका नेम क्या है? S, लेकिन साउंड क्या है? स, स, सन, स, सिट, सेट, सॉन्ग। ओके, तो इस तरह से हमारे सा से जो शुरू होते हैं वर्ड, उसमें हमारा S बनता है। अब ये क्या है? इसका नेम क्या है? T। क्या नेम है? T, लेकिन इसको बोलते कैसे हैं? What is the sound? Phonic sound? ट, ट। ट से जैसे ट, TEN, ट, और ई की साउंड क्या थी? ए, तो ट, ए, और ना की साउंड है एन, तो ट, ए, न, टेन, ट, ए, न, टेन। ऐसे मिला के हम वर्ड्स बनाते हैं। तो जब तक हमें साउंड यानी फोनिक वर्ड्स नहीं पता, फोनिक साउंड नहीं पता होंगे, तब तक जो वर्ड्स का प्रोनाउंसिएशन है और जो वर्ड्स हम बनाते हैं वो हमें बनाने में प्रॉब्लम होगी। ये क्या है? यू। क्या है? यू। तो इसका फोनिक साउंड क्या होता है? अ। देखिए, ओके, आ फोनिक साउंड किसका होता है? यू का, और ए का नहीं होता है। ओके, अ का साउंड क्या, ए का साउंड क्या होता है? ए, और ई का साउंड होता है ए, और यू का साउंड होता है अ। अब आता है वी। इसका नेम है वी, लेकिन इसका फोनिक साउंड क्या है? व, व। और वा से वैन, वून। अब आता है डब्ल्यू।
W, इसका नेम क्या है? W, बट व्हाट इज द साउंड? व। वॉच, ऊपर थोड़ा देखिए, इसकी भी वाह है, इसकी भी वाह है, लेकिन इसमें देखिए ऊपर इस तरह से हम थोड़ा ऑ की साउंड करते हुए वो, वॉच। ओके, इस तरह से बोलेंगे। तो ये हो गया W। अब आता है हमारा X, तो मैं X का यहाँ लिख देती हूँ, X, Y और Z का इधर। तो X का, Y का और Z का, तो आधा का और सा, आधा का और सा, X बोलते हैं एक्सरे। ओके, स्मश ट्री। तो बॉक्स, देखिए ये है BOX। तो अब हम देखो इसको पढ़ते हैं कैसे। बी से हमने क्या बताया था, क्या हमारा साउंड है? ब, तो ये हो गया ब। फिर ओ से क्या है? ओ, और फिर क्या हो गया? ये आधा का और। अब हम इसको बढ़ाते हैं, ब ओ श, बॉक्स, बॉक्स, BOX। बापे ये वोवेल है, ये इसमें मात्रा बन जाएगा और ये हो जाएगा बॉक्स। तो इसी तरह से हम आगे की कक्षा में शब्द बनाना सीखेंगे। अभी आप सीखिए केवल फोनिक साउंड। ओके, ये है वाई, इसका नेम है वाई, बट इसका फोनिक साउंड क्या है? या, याक, यार्क। ओके, अब ये आता है हमारा जेड और इसका फोनिक साउंड होता है ज। ये देखिए बिंदी रखी नीचे, इसमें और इसमें क्या अंतर है? इसको बोलेंगे ज, ज, इसको बोलेंगे ज, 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 जू। ओके, इसको बोलेंगे ज, ज से जग। ओके, इसको बोलेंगे ज, ज से जू, जू, इस तरह से। तो ये इसका साउंड हो गया। तो आई होप आपको सारे साउंड क्लियर हो गए होंगे। और ये बहुत ही आसान है, जैसे कि ये बहुत आसान है, ये कुछ आपको साउंड्स पे ध्यान देना। नहीं, आप अपने आप बंद हो गया, वो आ गया था स्टोरेज। तो ये आप फोनिक साउंड सीखेंगे और इसको कहने की प्रैक्टिस करेंगे और इसके बाद में हम अगले टर्म में इन फोनिक साउंड की मदद से बहुत ही आसानी से हम शब्द बनाना सीखेंगे कि किस तरह से हम इंग्लिश के जो शब्द हैं, वो हम वर्ड्स हैं, वो फोनिक साउंड का यूज़ करते हुए हम बना सकते हैं। और फोनिक साउंड की मदद से ही हमारी जो इंग्लिश बुक रीडिंग है वो भी बहुत आसान हो जाएगी। आई होप आज की कक्षा में आपने सीखा होगा और मज़ा भी किया होगा। और मिलते हैं हम अब अगली कक्षा में। थैंक यू, बाय बाय।